नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल नहीं होंगे। आज हम बात करने वाले हैं, अभी थोड़ी देर पहले एक एडमिट कार्ड जारी किया गया है उसके बारे में। तो आइए देखते हैं एडमिट कार्ड किस चीज का है और ये कब जारी किया गया और इसके एग्जाम डेट क्या है। तो ये एडमिट कार्ड है, ये RSMSSB यानी राजस्थान सबऑर्डिनेट एंड मिनिस्ट्रियल सर्विस सिलेक्शन बोर्ड टैक्स असिस्टेंट कंप्यूटर टेस्ट एडमिट कार्ड 2019 यानी इसके अंतर्गत एक भर्ती निकली थी। RSMSSB द्वारा एक भर्ती निकाली गई थी पहले टेक्स्ट असिस्टेंट की, तो उसका कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट है, उसका एडमिट कार्ड भी रिलीज कर दिया गया है। तो इसको कनेक्ट कौन कर रहा है? इसको कर रहा है RSMSSB यानी राजस्थान सबऑर्डिनेट एंड मिनिस्ट्रियल सर्विस सिलेक्शन बोर्ड। पोस्ट का नाम क्या है? टेक्स्ट असिस्टेंट है और टोटल पोस्ट कितनी है आपकी? 162 पोस्ट है। और एग्जाम डेट कब आपके ये कंप्यूटर टेस्ट कब है आपका? 16 अक्टूबर को आपका ये कंप्यूटर टेस्ट होगा। और एडमिट कार्ड का स्टेटस क्या है? अवेलेबल हो चुका है, अभी अभी जारी कर दिया गया है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। और एडमिट कार्ड की डेट क्या है? डेट क्या है, कब जारी किया गया? आज यानी 10 अक्टूबर को ये आपका जारी कर दिया गया है। अब बात आती है हाउ टू डाउनलोड RSMSSB टेक्स्ट असिस्टेंट कंप्यूटर टेस्ट एडमिट कार्ड 2019 यानी RSMSSB का जो टेक्स्ट असिस्टेंट का कंप्यूटर टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है वो कैसे डाउनलोड करें। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहां पे आपको इसका जो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का एक हमने सीधा डायरेक्ट लिंक है वो उपलब्ध करवाया। आप वहां पे जाकर सीधा इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और तो ये थी हमारी आज की एक छोटी जानकारी RSMSSB टेक्स्ट असिस्टेंट कंप्यूटर टेस्ट एडमिट कार्ड 2019 के बारे में। तो मैं आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई है और अच्छी भी लगी है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।